Hello everyone, my name is Jumken Yomcha and welcome to the EAV's Adventure Trail. So in this show, we're going to travel some of the most beautiful places of Arunachal Pradesh and explore its beauty. There's nothing more fantastic than riding on your two-wheeler rather than a four-wheeler. So let's go and hopefully you guys will enjoy it too. So we have made our first stop in this beautiful waterfall. जो मेरा पीछे खड़ा है इस भालुकपुंग से आपको 20 मिनट का रास्ता पे ही पड़ेगा ये. We came all the way from Itanagar to Bhalukpong. It was around 181 kilometers or so. पता नहीं लेकिन इसका जो पूरा ये उड़के आ रहा फवारा की तरह लेंस में भी ऑलमोस्ट नियरली लग ही रहा होगा. बट यू नो आंख का जो व्यू होता है वो कुछ अलग ही है. यू कैन जस्ट सी द ब्यूटीफुल व्यू हियर. अमेजिंग लेंस. इट्स रियली Alright guys, so right now we are here at Tenga village and आगे में जो है बॉम्बार्ड कर रहा है वहाँ में. आप लोग थोड़ा पहले टेस्ट दिखाई बैठा होगा बिकॉज वहाँ में जो था रोड जो ब्लॉक हो गया था तो उसको हटाने के लिए बॉम्बार्ड किया जा रहा है. बॉम्बार्ड करके उसमें थोड़ा सा अभी उससे कुड़ाई करके साफ करेंगे. इट विल प्रॉब्ली टेक सम टाइम एंड वी आर वेटिंग फॉर सो लॉन्ग. एक्चुअली तो बोमदिला पहुँच ही जाना था अभी तक बट विल प्रॉब्ली हैव टू वेट. Alright everybody, so we are here at Sange restaurant and this place is in 6 mile, a half hour from Bomdila. So now I am packing my dinner so I can properly nourish my body because we've been riding the whole day and now I will not stop anywhere else. I have to go to Sange Valley and tent and pitch. So yeah, that's it. Hey guys, so we have finally reached Sange Valley. It's already 11 and it's quite pitch dark right now. So aap logo ko kuch bhi nahi dikha payega aaj. But tomorrow morning I'll show you guys around. And yeah, good night for now. I'll see you guys tomorrow. Good morning everyone. So right now we are here at Sange Valley. And as you can see behind my back, we have already pitched our tent yesterday. And I'm honestly mesmerized by the beauty of this place. Agar aap log bhi yahan kabhi aana chaho to this place is called Latro Homestay jo Dirang se bas 14 to 16 km ke beech pe hi padta hai. And while I go wash my bike, aap log yahan ka thoda sa visual tour le lo. Guys, so this is the hardest part. अभी विनम भाई और हम मिलके इसको वापस बांधेगा. एंड सबसे बोरिंग काम भी यही है लगेज पैक करके बांधना फिर खोलना. दैट्स द मोस्ट. एनीवे डोमिनर वहाँ में खड़ा है सो अभी हम इधर जा रहे हैं और एसजी के साइड
आई एम कैरिंग टू स्लीपिंग बैग्स और मेरा खुद का जो एक लगेज है बस वो, और टेंट को यहाँ को पैक हमें बांध देगा बिकॉज कल रात को क्या हुआ था कि टेंट इट वॉज ऑलमोस्ट अबाउट टू फॉल क्योंकि एक बंजी कॉर्ड जो निकल के आ गया। ऑलवेज ध्यान दो अपना बैग को पीछे में जो भी बांधे, अगर आपके पास तेल बैग है दैट्स ग्रेट, बट ऐसा होने से जुगाड़ करते समय यू विल हैव टू मैनेज सम यू नो द वे। Alright guys, so this is Sangte Valley. I mean the viewpoint of Sangte Valley. आप लोग देख सकते हैं, it's very vast and beautiful. तो anyway अभी हम लोग यहाँ से जाएगा दिरांग. The first plan is to go दिरांग. वहाँ में थोड़ा shopping करेगा because आज रात जो है हम लोग मंडला टॉप में बैठने का plan कर रहे हैं. वहाँ में tent वगैरह pitch करेगा. So उसके लिए हम लोगों को थोड़ा chicken weekend and anything else that we require उधर जाके हम लोग सीधा कर लेगा अभी. So we have finally reached here at Mandila Top. It's 28 kilometers from Dirang, and as you can see, we have set up a bonfire and pitched our tent back. Couldn't really show you guys around because by the time we reached here, it was already dark. But we'll definitely show you a tour tomorrow. So let's hope for the best. Have a good night. Good morning everyone. So right now we are here at Mandila Top at a local vendor, जहाँ पे हम लोग खाना खाने के लिए आए. Probably like eggs, tin fish, dal, chawal, and yeah, that's about it. So I would like to tell you about my yesterday's experience, jo hum kal experience kiya tha raat mein especially. It was very cold, pao to pura numb ho gaya tha, although we were in the sleeping bags. Fir bhi kal raat while on tent jab so raha tha hum log, mera tent ka bahar mein I was hearing some kind of noise, chalne wala, like footsteps wala, and I'm not even kidding about it. Okay, wahan mein hawa bhi bahut zor se aa raha tha, so I was really scared. So what I did was jo torch light tha hum log usko band karke I just went to sleep, and subah tha, it was everything normal. Yeah, to aaj ke din mein hum log kya karega bolne se, we'll probably have a tour of Mandala, and wahan mein jagah jagah mein jaake locations logo dikhayega. We'll probably stay another night here as well but in a different location. So dekhte rahiye aap log bhi. I'll have my brunch, let's dig in. Wow, this is beautiful man. I've never seen anything like this before. वहाँ पे actually बहुत सारा sheeps भी है, तो अभी हम लोग यहाँ से पैदल जाना पड़ेगा because bike is not possible via the road. तो यहाँ से हम लोग पैदल जाके वो वहाँ भी थोड़ा view देखेगा. Okay, so this is the route, and अभी तो फिर भी winter है इसलिए थोड़ा dry है, but summer में you guys can imagine it will be very slippery. तो while coming here हमेशा ध्यान दो. Do wear boots. I wore this canvas. ये थोड़ा अच्छा नहीं है. So we are still here at Mandala Top, and bike को क्योंकि पीछे रख दिया, and it's only 1 kilometer from here via road. पाँव से चलना पड़ेगा आप लोग को, but the view is amazing and it's worth it.
का टॉप और इस पे अभी बहुत सारा शीप्स जो है आप लोग जैसे कि थोड़ा देर पहले देखा होगा ग्रेजिंग करता है हमें, नॉट जस्ट शीप्स बट याक एंड पोनी एंड हॉर्सेस इस पे। Alright, so this is the top. This is Mandila top, and वहाँ पे जैसे लिखा हुआ था 108 money. I don't know the exact meaning of that, but वहाँ में ऐसे बहुत सारा कुछ कुछ लिखा हुआ था. तो we are here at Mandila top, and it's all foggy around here because we are unlucky. अगर fog नहीं होता तो बहुत सारा अच्छा आपको shots दिखाना था यहाँ का drone वगैरह लेके. But it's a sad thing. But then still enjoy the view. Let's go. Ini borang, mikian borang, janji borang, Latin mampa. So, wow, mikian. This is a cool design, yeah. Maybe. क्या क्या लिखा हुआ है? हिंदी जैसा कुछ है लेकिन यहाँ पे बहुत सारा कुछ कुछ दिखाई तो दे रहा है. मानी तेने हूँ बोल के लिखा हुआ है. हाँ. वो जो है मतलब इस दुनिया में. हाँ. मतलब ये मनी मतलब सब कुछ उसमें सोना चांदी सब डाला हुआ है. अच्छा. इसलिए मतलब वो एक मतलब यहाँ में 108 है. तो 108 मतलब उसको राउंड एक बार करने से भी उसको बहुत ज्ञान मिलता है. अच्छा. क्योंकि वहाँ में ये पूरा मतलब पूजा करके रख देता है. जितना रिम्बुचे है उन्होंने आके सब कुछ करके मतलब सब को मतलब ज्ञान दो बोल के मतलब सब कुछ करके रखा हुआ है. अच्छा अच्छा. ओके, दैट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग फैक्ट राइट, बिकॉज वी नेवर न्यू, आई मीन आई नेवर न्यू कि एक राउंड मारने से यू गेट ब्लेस्ड एंड दिस प्लेस इज ऑलरेडी लाइक पूजा वूजा करके रखा है एंड 108 पीपल है जो वो लोग डोनेट वोनेट किए इसको बनाने के लिए. जो आपका पैसा हो गया, नॉलेज हो गया, सब कुछ ज्ञान बुद्धि सब कुछ आपको एक राउंड मारने से यू गेट द नॉलेज ना अंकल. अच्छा चलो अंकल, थैंक यू सो मच. ऑलराइट गाइस, तो अभी अभी मैंने एक लोकल से बात किया था यहाँ पे, उन्होंने मुझे बताया कि ही इज एक्चुअली द कीपर ऑफ दिस प्लेस. तो वो यहाँ में वो मोमबत्ती वगैरह जलाता है. तो जो भी है 108 मानी का मतलब ये है कि यहाँ में जो 108 पीपल ने जो डोनेट किया है, आपका पैसा हो गया, नॉलेज हो गया, जो भी कुछ मतलब उन्होंने डोनेट किया है इसको बनाने के लिए. तो आप अगर एक चक्कर लगाओगे इसके पूरा तो आपको वो सब कुछ नॉलेज पैसा लाइफ में आएगा. इट्स लाइक अ ब्लेसिंग जो यहाँ में लामाज लोग होते हैं उन्होंने ऑलरेडी यहाँ में पूजा प्रेयर करके रखा हुआ है. तो इट्स क्वाइट फोगी आउट हियर. जो भी हो अभी आप लोगों को इतना सीन्स तो नहीं दिखा पाया, बट वी विल प्रॉब्ली हैव टू दिरांग नाउ एंड आज वो हमें टेंट पिच करेगा एंड सी यू गाइस टुमॉरो. So right now we are here at the hot spring. जैसा कि आप लोग देखा होगा उस ऊपर में हमें हमें आपको होम स्टे भी मिलेगा एंड अभी धीरे धीरे करके हम लोग नीचे जाएगा. हॉट स्प्रिंग का तो बहुत सारा कहानी सुना है कि इट हील्स योर बॉडी. और यहाँ में एक जो भैया था वो भी बता रहा था कि एक ड्रिंक है वहाँ में मतलब पानी है, उसको पीने से आपका गैस्ट्रिक का जो प्रॉब्लम है वो भी ठीक होता है. सो वील गो एंड चेक इट आउट. लेट्स गो. ऑलराइट गाइस, तो अ बिट डिसअपॉइंटेड बिकॉज द प्लेस इज क्वाइट डर्टी और पानी जो है उसका अंदर में देयर आर बियर कैंस और प्लास्टिक बोतल और टिन फॉइल्स भी अंदर में है पूरा. तो वो सब फ्लोट कर रहे हैं. तो जो नहाने का प्लान था एंड बाथ लेने का प्लान था, इट्स नो फ्रॉम मी बिकॉज नदी ही इनफैक्ट इससे ज़्यादा साफ होगा. एंड आई वुड ऑल्सो लाइक टू रिक्वेस्ट टू ऑल द पीपल कि यहाँ में आके आप लोग ना कचरा ना फैलाए तो ही बेटर है, क्योंकि इट्स आवर ओनली ना. तो थोड़ा डिसअपॉइंटेड तो है हॉट स्प्रिंग को लेके. सो राइट नाउ वी आर हियर एट द दिरांग मोनेस्ट्री आफ्टर एन अनसक्सेसफुल इवेंट ऑफ द हॉट स्प्रिंग. दिस इज़ वन ऑफ द बेस्ट मोनेस्ट्री इन द होल वेस्ट कामेंग डिस्ट्रिक्ट एज यू कैन सी बिहाइंड माई बैक. द नेम ऑफ द मोनेस्ट्री इज तुपसुंग दारगे लिंग एंड आई एम रियली सॉरी इफ आई एम प्रोनाउंसिंग इट रॉन्ग because there is nobody around to ask, but the monastery itself is so beautiful. You guys can check it out yourself.
ऑलराइट एवरीबॉडी, राइट नाउ आई एम स्टैंडिंग हियर नियर द स्पिनिंग व्हील्स। तो ये जो है इसको आपको पूरा को एक एक करके क्लॉकवाइज घुमाना है। इनका नियम में ऐसा माना जाता है कि अगर आप इन्हें पूरा नहीं घुमाओगे तो दैट्स अ बैड थिंग। तो इसीलिए आपको इनको पूरा एक सर्कल राउंड मारना है स्पिन करके, और ताकि आप जो विश मांगो वो भी पूरा हो सकता है इसके द्वारा। एंड अभी हम इसीलिए एक राउंड पूरा सर्कल मारेंगे इसका। तो लेट्स गो। So the wall art that you see behind me is actually a mural, and there are 7 of them. Yeah, so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and each of them has a different story. जैसे कि मेरा पीछे में जो आप लोग देख रहा होगा इसमें कुछ लाइफ के बारे में है कहानी, हाउ दिस लाइफ रिवॉल्व अराउंड हियर। एंड जो यहाँ में आप अगर डेप्थ में जानना चाहते हो तो इसको आप और गौर से आपको देखना पड़ेगा, या फिर आप एक ये कर सकते हो कि लामा जो यहाँ पे रहता है उन्हें आप पूछ सकते हो। खैर यहाँ में तो कोई लामा है नहीं, तो हम लोग यहाँ में पिक्चर को गौर से देख के हम लोग गेस कर रहे थे कहानी को। तो इसी तरह से जगह बहुत सुंदर है, आप लोग भी आ सकते हैं यहाँ में। एंड लेट्स गो आगे। तो ये जगह का नाम जो क्या है? जिमनू। जिमनू। और यहाँ में मतलब आप लोग पहले से है? हाँ। ये तो लाइक एक्चुअली में बोलने से हेलीपैड है ना? यस। अच्छा अच्छा अच्छा, तो ये जगह में हम लोग को छोड़ के कोई ऐसे टूरिस्ट वगैरह कोई आते हैं ऐसे पिच विच करने के लिए? आदर्श आते हैं ना। ओ इसलिए तो कल रात, क्योंकि हम लोग जब आया था भैया लोग आके हम लोग को पूछा आप लोग बैठेगा क्या, तो हम लोग यहाँ दरवाजा खोल देगा ऐसे टाइप से, सीन वॉज लाइक दैट। इसलिए हम लोग भी सोचा कि आदमी लोग आता आता होगा। तो जगह के बारे में थोड़ा बताइए कुछ। ये तो जिमनोंग हेल्पर का नया सर। हाँ, कोई भी अपने आके यहाँ खेल के घूम के चला जाता है। अच्छा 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 अच्छा, तो वही भैया लोग अभी हमें जो गाय बकरी बैर है सब लोग उनका मतलब देख रेख में रहता है, तो दे आर द कीपर्स ऑफ। वंस अगेन रिंचिन भैया थैंक यू सो मच आज रात के लिए। So right now we are headed to Dirang. This place is called Zimthong, and यहाँ से जो है दिरांग वैली दिखता है, यहाँ एकदम सुंदर है, इट्स वेरी ब्यूटिफुल। तो यहाँ में वी वर द फर्स्ट वन टू पिच आर टेंट इन दिस हेलीपैड। तो जिमथोंग में आप लोग भी आके एक्चुअली कर सकते हैं यहाँ में। एंड द रोड इज़ थोड़ा एडवेंचरस, अगर आप लोग को ऑफ रोड पसंद है तो डेफिनेटली डू हैव अ विजिट हियर। एंड या वंस अगेन दिस प्लेस इज कॉल्ड जिमथोंग एंड दिस ब्यूटी ऑफ दिरांग। So while we were on our way to Dirang, we stopped nearby a village जहाँ पे ऐसे बहुत सारा कॉर्न्स रखा था, तो हम लोग का बहुत आई कैच हुआ इसमें, मतलब क्या है ये। तो वी आस्क्ड द लोकल्स और वो लोग बताया कि ये कॉर्न जो है इसको धूप में अभी एक्चुअली सुखाया जा रहा है, मैं नीचे में भी बहुत सारा कॉर्न्स है। तो उसको क्या करते हैं, सबसे पहले दे मेक यूज़ ऑफ इट सच एस वाइन बनाता है इससे, फिर बॉकबे भी बनाता है, फिर खाकुंग बोल के उसको कुछ पीस के जो होता है उसको खाया भी जाता है चाय वगैरह के साथ, इससे आटा भी बना सकते हैं वो लोग, जो आटा बाद में जाके रोटी भी बनता है। सो दिस इज़ हाउ द विलेज लाइफ वर्क्स। हम लोग तो घर में जाके सीधा दुकान से खरीद लेते हैं, बट दिस इज़ हाउ दे डू इट।
ओके सो हम लोग फिर से रुके एक छोटे से स्टॉप पे, हमें खेती दिखाई दिया हमें टमाटर का। तो आप सबसे पहले तो अंकल आपका नाम बता दीजिए हमें। मेरा नाम है रिंची नरू। रिंची नरू ना, अच्छा तो ये खेती को आप संभालते हो? जी जी। इसमें केवल टमाटर ही है या और भी कुछ? ये तो टमाटर है सर। और आप कुछ और अलग खेती वगैरह करते हो अलग चीज़ के? और दूसरा जगह में करते हैं। अच्छा अच्छा अच्छा। वैसे आप हमें ट्रेडिंग कैसे करते हो, मतलब हमें आपका कैसे चलता है, आप टमाटर यहाँ से कैसे एक्सपोर्ट कैसे करते हो, कैसे बेचते हैं? हाँ। हम वहाँ से पार्टी पकड़ता है। पार्टी पकड़ता है, अच्छा असम से। अच्छा तो सीड वो सब वो लेता है, उसको ही देता हम। टमाटर का मतलब अभी सीजन उगने का है क्या ना, मतलब इसका कोई सीज़न नहीं होता है? नहीं नहीं, एक ही यही सीजन है, लास्ट सीजन है, एक बार आता है ना। अच्छा अच्छा अच्छा। अच्छा सीधे एक खा सकते हैं क्या हम लोग इसे? क्या खाएगा ये दवाई मार के? दवाई मार के रखा। अच्छा अच्छा अच्छा, फिर तो रिस्क है। Good morning everyone. So this is the last day of our trip. Right now we are here at Kalaktang and yesterday we stayed near a river jahan mein hum log ne apna camp wagera pitch kiya tha, and we also met Mr. Sange jo Kalaktang ka hi hai, and he is actually one of our friends. So he told us about a gompa yahan mein jo hai aur uska ek khasiyat hai. So that gompa ka khasiyat ye hai ki Bhutan mein ek gompa hai monastery jiska naam hai Taksang aur uska replica ko yahan mein banaya gaya hai. So we'll visit there and abhi jaake pata karte ki wo jagah kaise hai. फाइनली हेयर एट सांपुंगा गोम्पा, एंड ये जगह जो है आपका कलकत्तंग से जस्ट थोड़ा सा ऊपर पे ही है, एंड आप लोग को एक छोटा सा कहानी बताई गई ये जगह का। तो कलकत्तंग का एक्चुअली जो लीडर है उसका जो सन है वो भूटान में पढ़ाई किया, एंड व्हाट ही स्टडीड वाज लामा। तो वहाँ में लामा पढ़ने के बाद वो सोचे कि भूटान में एक मोनेस्ट्री है तकसंग करके, तो वो एक्चुअली बहुत सुंदर है, तो उसको इंस्पायर होके ही मेड दिस मोनेस्ट्री, और यहाँ का आदमी लोग के लिए फॉर द पीपल ही मेड दिस सांपुंगा, उसको मोनेस्ट्री बोलते हैं। तो दिस इज़ द प्लेस, इट्स वेरी ब्यूटीफुल। आप लोग भी कभी आने से आ सकते हैं, अभी तो कोविड चल रहा है फिलहाल इसलिए इतना टूरिस्ट नहीं है। वी आर द वन शूटिंग टू शो यू गाइस द प्लेस, सो एक बार आप लोग देख सकते हैं हाउ ब्यूटीफुल द प्लेस इज। सो आवर ब्रदर लामा इज फाइनली हियर, एंड सबसे पहले तो आपका नाम बता दीजिए हमें। जी मेरा नाम सोनम तोगिया है। सोनम तोगिया, अच्छा तो आप यहाँ पे लामा हो ना? जी जी। तो ये गोम्पा के बारे में हमें थोड़ा कुछ बताइएगा। जी एक्चुअली ये गोम्पा जो है सबसे पहले जो मैंने बनाने के लिए स्टार्ट, जो ये हमारा जो गुरु जी जो है ये भूटान का है, तो हमारा सबसे गुरु जी जो भूटान का है, तो बेसिकली सबसे पहले जो ये नीचे जो स्टूपा है ना छोटे बोलते हैं हम लोग, तो ये जब बीच वाला जो बड़ा वाला जहाँ से छोटे जो है उसको बना के, तो ये कंप्लीट होने में हम लोग जो रबनी बोल के करता है, तो कंप्लीट होने के वो समय में जो मैंने ये यहाँ का जो ओनर है ये सोपा प्रेसिडेंट श्री दुर्जी सिंह जी, तो उसने हम भी ऐसे कुछ मतलब वो लोग पहले भूटान में टूर में गया हुआ था, तो टूर में जाके तो भूटान में ये तकसंग बोल के एक तो गोम्पा पारो बोल के एक तो जगह है, तो उसी को देखा था, तो वही विचार रख के जब ये कंप्लीट हो रहा था तो उसी समय में तो ऐसे डिस्कशन ऐसे कुछ हुआ था, मैंने हमको भी ऐसे कुछ मतलब भूटान का टाइप का ऐसे कुछ करके हमको भी बनाना है बोल के,
तो ऐसे करके बोला है तो ठीक ही, मतलब रिम्पोछे ने जो ऐसे बोला है आपका ये बात जो बहुत अच्छा विचार है बोल के ऐसे करके बोल के, तब जाके जो आप बनाएगा सोचने से ये जगह में बना बोल के, तब जाके जो वहाँ से लेके सबसे फाउंडेशन जो स्टार्ट हुआ है ऐसे करके। अच्छा अच्छा, तो ये गोम्पा में आप कब से हो जी? मैं तो पहले भूटान में था, तो जब से यहाँ पर आया है ये नीचे में जो है हमारा ये मेडिटेशन सेंटर है, तो जब से ये स्टार्ट हुआ है सबसे फर्स्ट हमारा रिम्पोछे का ये शामहुंग एरिया में जो है फर्स्ट मेडिटेशन सेंटर यह है, तो हम लोग फर्स्ट बैच वाला है। वैसे गोम्पा जो बिल्ट कब हुआ था, कौन से ईयर में? 2015 ऐसे में हुआ था। 15 पाँच साल जैसे तो हो गया, 5 साल जैसे हो गया। For the trip guys, I hope you guys enjoyed our trail and got to learn so many new things, had a blissful experience in this place. I hope to see you guys soon with a new destination and a new experience soon.